मैनेजमेंट ऑफ रिजर्व। एडमिशन में रिजर्व का क्या करते थे? ओल्ड पार्टनर्स में डिवाइड करते थे। यहाँ पे ओल्ड तो कोई है नहीं, उसमें अगर आप दिया गया माय एक्जिस्टिंग पार्टनर्स, तो सेम एंट्री वी विल बी पासिंग। जनरल रिजर्व अकाउंट में बचे नथिंग इज मेंशनड अबाउट इट्स ट्रीटमेंट इन द क्वेश्चन। व्हाटएवर वी वर डूइंग इन आवर एडमिशन दैट सेम वी विल डू हियर। एक्युमुलेटेड प्रॉफिट्स WCR अगर है तो भी, IFR अगर है तो भी, accumulated profit का मतलब क्या होता है students? P&L का credit balance. Right, and that will be appearing on the liability side of the balance sheet. Then do what? Bolo, all partners get separated and I will have gap in between. All अगर are sitting with gap, keep a gap in between. अगर फिर भी अपने आप पे control नहीं रखोगे तो I will shift you at a front page. And book is here in front of you. You have to open it. Four sheets are there. Copy from here, which I am telling you. All the partners. Capital account. Other capital fixed and current account. Equity ratio in order. Students, if loss occurs, what will be the opposite? अब एंट्री होगी एक्युमुलेटेड लॉस अकाउंट लिमिटेड। एक्युमुलेटेड लॉस अकाउंट लिमिटेड यस इन दैट केस एंट्री विल बी एक्युमुलेटेड लॉस इज टू बी क्रेडिटेड विद एंड पार्टनर्स कैपिटल आर टू बी क्रेडिटेड। एंट्री क्या मनी अगर कैपिटल फ्लक्चुएटिंग है तो आई विल बी पासिंग टू एंट्री टू कैपिटल अकाउंट। WCR सारा
17,000 to claim for compensation with 20,000 to claim for compensation 20,000 then the double entry completed because on my debit side I have 17,000 on my credit side I have 20,000 but this ko to kuch nahi milne wala kyunki already kam hai paisa there is a loss liability is being increased so it will be cancelled in addition this all we have already discussed in our admission chapter isn't it sara kuch discuss kiya hua same we are following right in a section number 6 dekh lo though it is not new for us मैंने उस चैप्टर में भी आपको इससे रिलेटेड इलस्ट्रेशंस करवाई हुई राइट सिक्स इलस्ट्रेशन देखिए तो ऐसे सभी मैंने एग्जांपल में बताए हैं दैट ही इज गिविंग यू इन द फॉर्म ऑफ फिगर्स इज गिविंग डिफरेंट अमाउंट्स एंड ही सॉल्विंग विद द हेल्प ऑफ पेंसिल्स इन डिफरेंट केसेस देखो डब्ल्यूसीआर में कितना पैसा पड़ा है बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में अपीयर हो रहा है 19,000 आई हैव थ्री पार्टनर्स राम श्याम एंड मोहन 4:3:2 This is Ram, Shyam, and Mohan. Their profit sharing ratio is 4:9, 3:9, 2:9, 3:9. So once he is calling 4:3:2, so it is 4:9, 3:9, and 2:9. Done. पहली बात है, बार कहता है claim कोई नहीं, सारा divide कर देते हैं भाई. First case, when there is no claim, this is first case. So what entry we will pass in that case? बोलो. WCR to Ram's capital, to Shyam's capital, to Mohan's capital. पहले को 40, दूसरे को 30 और तीसरे को 20. Because 9 denominator. Third entry. So you have to write the full name. मैं कहीं पे abbreviation लिख लेती हूँ, लेकिन आपने पूरा नाम लिखना है पेपर पे. Workmen compensation. Reserve accounts capital. To whose capital? To Ram's capital. Shyam's capital to Mohan's capital. Had the capitals been fixed, so I will not be crediting capital account. Rather, at that space, we will be crediting current account. Right? So this is what our partner is Mohan's capital. Agla case, make up your mind for the next case. Okay. Ah, यहाँ पे तो लिखा है there is no information about claim पहले case में और दूसरे case में क्या था there is no claim. So first and second again same entries wise. For 40,000, then we have 30,000. See the third case. This is 20,000. Third case में क्या है? Claim is less than the compensation 50%. 45,000, right? तो मैं compensation reserve same रखूँगी. Third case I am solving now. This is third case. रिजर्व में आज भी 90,000 है इसमें से उठा के 45,000 क्लेम में ट्रांसफर करो बाकी बचेगा 45,000 को हमारे पार्टनर्स के रेशियो में डिवाइड कर देना ये होगा ये टू क्लेम फॉर कंपनसेशन दैट इज 45,000 हाफ ऑफ डिवाइड करो पहले को 20 दूसरे को 15 तीसरे को वैसे हमने 20 दिया था 10 to what liko maine amount pehle likhi aur this is Ram's capital to Shyam's capital right to Shyam's capital to Mohan's capital any doubt anyone in the next case he might have put forward a case where your claim is 99,000 okay So my reserve is partners को तो कुछ नहीं करना claim में I will be transferring fourth case I will be making it fourth case reserve is 90 compensation is 99,000 I double entry is not being completed what to do there is a loss with regard to our liability liabilities or assets के losses and profits we always ask for the revaluation account so 9,000 has to be transferred to revaluation अगली entry कौन बताएगा इसके अगली भी एक entry होगी fourth case में क्या रिवैल्यूएशन का लॉस ट्रांसफर करना है राम श्याम को आगे बैठे बिना लॉस हो गया ये कैटेगरी होगी मतलब व्हेनेवर योर क्लेम इज लेस देन द कंपनसेशन हियर इज अ लॉस और लॉस की एंट्री स्किप नहीं करो राइट कैटेगरी बने ली राम कैपिटल का कितना लॉस हुआ भाई यस 9000 रुपए राम कैपिटल का कितना
Mohan's capital. Then two revaluation because there is a loss. 9,000 divide karo. 4,000. There is 4,000, 3,000, and 2,000. Any count, anyone? Fifth case kya banaya hai? Compensation is same as of reserve. Na revaluation bhi kuch na na na. Workman compensation is reserve account eligible to claim for compensation 90,000 done. So in any way, in my whole other case, you should have a clear cut idea how it is to be dealt with and what is to be debited and what is to be credited. Can you quote any example of deferred revenue expenditure? What do you mean by deferred revenue expenditure? Firstly, tell me where do you find it in your balance sheet? Is it on the liability side or on the asset side? Speak loudly. Yes, it is our asset. It is sort of fictitious asset, isn't it? If there are fictitious asset, it is the market value may not be, but they do give us a benefit. Any example? Bilkul theek hai, advertisement suspense every time you will find it. Right? So, deferred revenue expenditure. Agar question mein aap kya kar rahe hain, to aap logon ne isse kaise khatam karna hai? By debiting the partner's capital account and by crediting the deferred revenue expenditure, only one example. Or one point you will find in your question that is your advertisement suspense, right? So in the session you can see for Deep and Sandeep are partners. Reserve, it is a specific reserve, you know, and what is the purpose behind it? Chalo bolo. That is an example. I want a line in theory. Why do we create it? If somebody asks from you the purpose of creation of IFF, bilkul theek hai, to overcome the loss which may occur at the time of fluctuation in the value of investment, and that fluctuation is the downfall. मान लो इन्वेस्टमेंट आपकी बैलेंस शीट में 1,00,000 की है, वो बढ़ के 1,10,000 की होगी. आईएफएफ यूज नहीं होना क्योंकि वहां पे तो प्रॉफिट है बैठे बैठा है. आईएफएफ इज ओनली टू बी यूज्ड व्हेन द लॉस इज देयर. आपकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कितनी है बैलेंस शीट में 1,00,000, कम होगी 80,000 होगी, देन ओनली यू विल यूज इट. इट मीन्स की देयर इज अ डाउनफॉल ऑफ 20,000. सो इन ऑर्डर टू कवर द लॉसेस विच मे अकर इन द मार्केट वैल्यू, रिडक्शन इन द वैल्यू ऑफ योर इन्वेस्टमेंट, देन ओनली इट इज टू बी यूटिलाइज. बट इफ द वैल्यू ऑफ द इन्वेस्टमेंट इंक्रीजेस इटसेल्फ, then IFF whole amount I will be dividing between my partners in their old ratio. So this thing also you have to keep in your mind. Let's see example number 7. Example number 7. I have in the question IFR 18,000, investment ki value cost side asset side pe likhi hai 2,00,000. When there is no information, when there is no information means जितने की कॉस्ट थी उतनी ही मार्केट वैल्यू है, या कुछ बोला ही नहीं. तो सारा आईएफआर आई विल बी डिवाइडिंग बिटवीन माय पार्टनर्स, एंड यू नो माय पार्टनर्स आर गौरव, सौरव एंड कबीर. गौरव इज टू सौरव एंड कबीर. अगेन देयर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इज 4:9 एज वी डिड इन माय अर्लियर इलस्ट्रेशन. 4:9, 3:9 एंड 2:9. So whole amount of IFR I will be dividing. What entry I will be passing? This is 18,000. Entry banegi investment.
कंप्लीट करवाओ एंट्री. इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व अकाउंट डेबिटेड विद 18,000 टू गौरव्स कैपिटल, टू सौरव्स कैपिटल, टू कबीर्स कैपिटल, राइट. सो 18,000 को डिवाइड करिए टू पे गया 8, 6 and 4. डन, बिकॉज देयर वॉज नो इन्फॉर्मेशन. अगला पॉइंट भी सेम ही बनाएगा. द मार्केट वैल्यू ऑफ द इन्वेस्टमेंट रिमेन सेम. 2 लाख की कॉस्ट है, मीन्स बुक वैल्यू है, और 2 लाख की क्या है, मार्केट वैल्यू है. इट मीन्स कि सारा का सारा रिजर्व आप अपने पार्टनर्स में डिवाइड करेंगे. सेकेंड केस में भी एंट्री विल रिमेन सेम. एनी डाउट टू एनीवन? क्योंकि 2 लाख की बैलेंस शीट में है, 2 लाख ही उसकी वैल्यू पड़ी. चले आगे, थर्ड केस पढ़ो. सी द थर्ड केस. इन्वेस्टमेंट की वैल्यू 191 हो गई. 2 लाख की चीज कम होके कितने की हो गई? 191 की. 9,000 का घाटा है. 9,000 का घाटा किसमें से कवर करेंगे? IFR में से. एंड दिस टाइम आई डोंट राइट एनी टाइप ऑफ क्लेम, आई राइट माई इन्वेस्टमेंट, बिकॉज इन्वेस्टमेंट इज टू बी क्रेडिटेड. वाई इन्वेस्टमेंट इज टू बी क्रेडिटेड? बिकॉज इट इज कमिंग डाउन. जब कभी भी कोई एसेट कम्स डाउन, वी जस्ट क्रेडिटेड. सो वी विल बी क्रेडिटिंग इट विद 9,000. व्हाट इज बीइंग लेफ्ट? मेरे पास तो रिजर्व में कितना पड़ा है? 18,000. मैंने कितना यूज कर लिया? बाकी कितना रह गया? 9,000, विच आई विल बी डिवाइडिंग अगेन माई पार्टनर्स इन देयर ओल्ड रेशियो. हाउ इजी इट इज, बिकॉज एवरीथिंग वी हैव डिस्कस इन डिटेल इन माई एडमिशन चैप्टर. टू गौरव्स कैपिटल, टू सौरव्स कैपिटल, टू हूज कैपिटल? कबीर्स कैपिटल. दिस विल बी 4,000, 3,000 एंड 2,000. हाफ ऑफ कर दीजिए. 4,000, 3,000 एंड 2,000. एनी डाउट टू एनीवन? अगली बार क्या हुआ? इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ गई. 2 लाख से बढ़ के इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कितनी हो गई? 2,18,000. विल यू डिवाइड द होल अमाउंट और विल यू डिवाइड नथिंग अमंग द पार्टनर्स? पूरे का पूरा डिवाइड करेंगे, क्योंकि प्रॉफिट हुआ बैठे बैठा इन्वेस्टमेंट पे. अब इस इन्वेस्टमेंट के लॉस को रिवैल्यूएशन में ट्रांसफर करना. यहां पे कोई लॉस की एंट्री आनी है? इस केस में लॉस की कोई नहीं, क्योंकि रिवैल्यूएशन डेबिट क्रेडिट छोड़ना हुआ है, ठीक है ना? वहां पे होगा, वहां पे देखना जरा कैसे होगा. फोर्थ केस दोबारा बोलो. 18,000 इज प्रॉफिट ना? हाँ, उसी को करेंगे. मैं तो फोर्थ केस, मैं तो थर्ड में बोल रही थी. यहाँ पे तो नहीं रिवैल्यूएशन का कुछ करना, फोर्थ तो अभी मैंने लिखा ही नहीं. इसको मैंने ऐसे पढ़ा रहने दिया, ठीक है? इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ी है, इसको तो तब यूज करना है अगर वैल्यू कम हो. इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ी है, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू जब बढ़ती है तो एंट्री क्या करते हैं? वो अलग एंट्री है. इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन, इजंट इट? जब वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होती है तो प्रॉफिट है, रिवैल्यूएशन में ट्रांसफर होना है. कितना? 18,000. अब अगली एंट्री क्या करोगे बताओ? प्रॉफिट को ट्रांसफर करने की रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू गौरव्स कैपिटल टू सौरव्स. 3 एंट्रीज हुई. प्लीज, एक तो इसको फुल डिवाइड किया, एक इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ाई, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ने से प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट को तीनों पार्टनर्स में डिवाइड किया. तो फोर्थ केस में 3 एंट्रीज है. आई एम रिपीटिंग, होल ऑफ द अमाउंट इज इंपैक्ट ऑफ व्हाट? ऑफ माय IFR. सो आई विल बी डिवाइडिंग इट टू गौरव्स कैपिटल. मतलब पहला केस ही हो गया ना ये तो, कि पूरी की पूरी अमाउंट बच गई. टू सौरव्स कैपिटल, टू कबीर्स कैपिटल. So divide it. This is 8, 6 and 4. Done. अब revaluation का profit आया. Entry करो. Revaluation account debited to whom? To Gaurav's capital. To Saurav's capital. कबीर्स कैपिटल. हाउ मच प्रॉफिट? 18, सेम अमाउंट 8,000, 6,000, 4,000. तो मेरे यहां पे पार्टनर्स को दो तरह के फायदे हुए भाई.
ठीक है, और वो दो फायदे क्या हुए, एक तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ी, तो फायदा हुआ, एक पूरे का पूरा आईएफआर अनयूटिलाइज रहा, वो भी पार्टनर्स में डिवाइड हो गया इन देयर ओल्ड रेशियो। फिफ्थ केस अनमोल, आप बताओ, फिफ्थ केस वैल्यू कम हो के 173 हो गई है, हाउ विल यू डील विद दिस केस? However, it was correct to meet any loss if the value of investment decreases. That's why we create IFF. Very good. Anshi and Mol, boliye. Okay. Two revaluation? Nine. पहले आप इन्वेस्टमेंट क्रेडिट कर लो। इन्वेस्टमेंट कितने से कम हुई? टू इन्वेस्टमेंट 27,000 से, क्योंकि 2,00,000 से कम हो गई, 173 हो गई भाई, 27,000 का लॉस है, मेरी एंट्री नहीं कंप्लीट हो रही, रिवैल्यूएशन 9,000 से डेबिट कर दूं? मोहित, इसके बाद एक एंट्री करना मेरी ड्यूटी बनता है, वो काहे की और क्यों? यस, बिकॉज बैठे बिठाए हमें लॉस हुआ भाई, और कितने का लॉस? वंस रिवैल्यूएशन इज डेबिटेड इन द एंट्री, इट मींस इट इज अ लॉस, एंड द एसेट इज बीइंग क्रेडिटेड मींस अ लॉस, सो दैट लॉस वी विल बी डिवाइडिंग बिटवीन माय पार्टनर्स इन देयर ओल्ड रेशियो, सो व्हेनेवर द लॉस इज देयर वी जस्ट डेबिट आवर पार्टनर्स। अगली एंट्री क्या करेंगे? Gaurav's capital account debited. This is Saurav's capital account debited. Kabir's capital account debited. Bolo aage. Yes, done. Very good. Two revaluation account. This was 9,000. Hanji, kitna banega? 4, 3 and 7? 4, 3 and 2. Yes, good. Dubara bolo. हाँ, सारी एंट्रीज ओल्ड रेशियो में करी हैं, यहाँ पे गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग यूज होनी है सिर्फ गुडविल की ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है, और जब क्वेश्चन में खुद कुछ नहीं कहा होता रिजर्व्स और प्रॉफिट्स एंड लॉसेस के बारे में, वी ऑलवेज यूज द ओल्ड रेशियो। एक और केस आएगा व्हेन ही हिमसेल्फ विल बी सेइंग समथिंग अबाउट द रिजर्व्स दैट हाउ दीज आर टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड, देन ओनली वी विल बी यूजिंग गेनिंग एंड सेक्रीफाइसिंग। अभी तक हमने जितना भी किया WCR, जितना भी किया IFR, वी यूज आर ओल्ड रेशियो, राइट, बिकॉज वी आर जस्ट वैनिशिंग इट। मैंने WCR को भी खत्म कर दिया जो बच गया, मैंने IFR को भी खत्म किया जो बच गया, राइट, सो फॉर दैट वी वर यूजिंग द ओल्ड रेशियो, दिस वाज 7th। देन वी वर टॉकिंग अबाउट डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, एंड अबाउट दैट वी हैव जस्ट वन इलस्ट्रेशन, इलस्ट्रेशन नंबर 8, संदीप एंड हरदीप, क्या सिखाया एंट्री? ओल्ड पार्टनर्स और एग्जिस्टिंग पार्टनर्स, क्योंकि चैप्टर ही एग्जिस्टिंग पार्टनर्स का है, नो वन इज कमिंग इन द फर्म, नो वन इज लीविंग द फर्म, सो हूसोएवर आर एग्जिस्टिंग, हूसोएवर वर द पार्टनर्स, they are remaining same, so that's why he is using the word existing partners. Existing partners capital account debited to deferred revenue expenditure, because it is a loss, whenever the loss my partners have to suffer, we just debit their capital, am I right? 8th illustration dekhiye sir, yahan tak kisi ko kuch puchna hai, jaise he was having a good doubt otherwise, he have we used gaining and sacrificing? Nowhere, we use just old ratio, whatever was given in my question, right? एट इलस्ट्रेशन देखो, कम एट 8th इलस्ट्रेशन, सो हियर बाय इट वाज हरदीप एंड संदीप, हरदीप इज टू संदीप आर पार्टनर्स 4:1, then they decided to share their profit and losses equally. इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि चैप्टर हमारा चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो का है, तो उसने बता दिया फर्स्ट अप्रैल से दे डिसाइडेड टू चेंज देयर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो टू 1:1. बैलेंस शीट में कहता है एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस 20,000 से अपेयर कर रहा है, आप जर्नल एंट्री पास करो एट द टाइम ऑफ चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, तो हम सिंपल एंट्री पास क्या करते हैं जो हमें एडमिशन में सिखाई है, क्या एंट्री होती है? एंड अगेन आई विल बी इग्नोरिंग द न्यू रेशियो, बिकॉज व्हाट एवर इज अपीयरिंग इन माय बैलेंस शीट ऑन द एसेट साइड्स इन द फॉर्म ऑफ फिक्टिशियस एसेट दैट आई एम सपोज टू राइट इट ऑफ बिटवीन माय एग्जिस्टिंग पार्टनर्स इन देयर ओल्ड रेशियो, सो न्यू रेशियो सिर्फ आपको कंफ्यूज करने को दी, सिर्फ एक आपको हिंट देना है कि चैप्टर कौन सा मैं फॉलो कर रहा हूं, चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, अदरवाइज हाँ इसमें एक नंबर का क्वेश्चन वो और बढ़ा सकता है, he can ask you to calculate gaining and sacrificing, ठीक है, और फिर एंट्री पूछ सकता है साथ में, 1+1 2 मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है, पर हमें नहीं आने ऐसे क्वेश्चन, बट एनीवे ही कैन मोल्ड द क्वेश्चन ऑफ योर 1 मार्क,
right? This is what? Bolo. Hardeep's capital account debited. Sandeep's capital account debited. Aage bolo. To advertisement. इससे पहले वाले क्वेश्चन में तो दिया ही नहीं था कुछ भी न्यू रेशियो के बारे में. Here he gave, but I am just ignoring it. I'm just skipping it. Because I know in order to write off my return, fictitious asset, I just have to debit my partner's capital account and I have to credit my fictitious asset. And same I am doing here. This is what? Advertisement suspense account. So advertisement suspense account is appearing at 20,000. And what is my ratio? 1/4. 1/4 karti 5 and 15. पहले को 15. Is it clear? देखो 50. हाँ 16 आएगा. ओके 1/5 नहीं है 4/5 16 एंड 4 होगा. बिल्कुल ठीक 16,000 एंड 4,000. एनी डाउट टू एनीवन? लेट्स सी द बैक एक्सरसाइज क्वेश्चन. बैक एक्सरसाइज इसी टॉपिक के देखिए. कम एट द बैक एक्सरसाइज क्वेश्चंस. कल टॉपिक करेंगे. देयर बाय दे विल बी आस्किंग अस दैट दे डोंट वांट टू चेंज द वैल्यू ऑफ योर फिक्टिशियस एसेट एंड रिजर्व्स. देन वी विल बी पासिंग द एडजस्टमेंट एंट्री. दैट इज अ डिफरेंट टॉपिक. वी विल डिस्कस टुमारो. 9th, 10th, and 11th करना शुरू करो. 9th, 10th, and 11th वेरी इजी. स्टूडेंट सिटिंग ऑनलाइन दे विल ऑल्सो सॉल्व द क्वेश्चन. हरी अप एवरीवन. यस सॉल्व द क्वेश्चन. दिस इज योर 9th, 10th, and 11th. हरिया भाई देखो भाई 9th क्वेश्चन. नित्या एंड आनंद 9th क्वेश्चन फ्रॉम द बैक एक्सरसाइज. आई हैव टू पार्टनर्स. वन गर्ल और एक इंडिया नित्या एंड सेकंड द मेन पार्टनर आनंद. प्रोफेशन इज विश्वाई फ्री इंस्टीट्यूट. देन दे डिसाइड इफ हम रीजन ये करेंगे. हमें कोई फर्क नहीं पड़ता. सिर्फ हमें एक हिंट मिल जाता है कि चैप्टर नंबर 4 का क्वेश्चन. हम ओल्ड रेशियो यूज करते हैं. ऑन दैट डे चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जब हुई तो हमारे पास प्रॉफिट था 1.5 लाख. आप नेसेसिटी जनरल एंट्री पास करो पी एंड एल को डिवाइड करने का बिफोर चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. चेंज होने से पहले तो डेफिनेटली ओल्ड रेशियो यूज करोगे. एंट्री क्या बनेगी? पी एंड एल अकाउंट ऑफ फिक्स नित्यास कैपिटल फाइनेंस कैपिटल. दिस वाज माय